मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मेरे दोस्त ने आज मुझे एक फ़ोन गिफ्ट किया है जिसकी आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। A few moments later. तो चलो शुरू करते हैं। तो जब तक इसकी अनबॉक्सिंग हो रही है आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ गाइज, आप कमेंट करके बताना कि आपके फ्रेंड ने भी कभी आपको एक ऐसा सरप्राइज गिफ्ट दिया है। अगर दिया है तो आप कमेंट करके बताना कि आप कितने ज़्यादा खुश हुए थे। तो चलो अब इसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है, लेकिन उससे पहले भगवान करे आपकी फैमिली हमेशा खुश रहे। उसके लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं भगवान से दुआ करूंगा कि आपको भी एक दिन ऐसा एक फ़ोन पड़ा हुआ मिल जाए या आपका फ्रेंड भी आपको एक ऐसा सरप्राइज गिफ्ट जरूर गिफ्ट कर दे। और हाँ गाइज, अगर आप भी लो डिवाइस में खेलते हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कितने GB रैम के फ़ोन में खेलते हो। तो चलो अब इसमें गेम खेल के देखते हैं। और इसमें गेम देखो कितना स्मूथ चल रहा है।